नमस्ते इंटरप्राइजेज, और आज हम खड़े हैं गोदरेज RDE रियो पल्स 205B 2024 वेरिएंट के सामने। ये 183 लीटर की कैपेसिटी वाला रेफ्रिजरेटर है। 2 स्टार की रेटिंग है। 10 ईयर कंप्रेसर पे वारंटी मिलेगी। चलिए ये रेफ्रिजरेटर देखते हैं। ये टॉप हैंडल, गोदरेज की बैजिंग, 2 स्टार की रेटिंग, 183 लीटर की कैपेसिटी। और ये रेफ्रिजरेटर के बारे में कुछ और जानकारी। 10 ईयर वारंटी ऑन कंप्रेसर। ये फ्लावर डिज़ाइन है। ये कुछ रेफ्रिजरेटर की फ्रंट प्रोफाइल है। फ्रंट से कुछ इस तरह का दिखेगा रेफ्रिजरेटर। ये इसकी साइड प्रोफाइल है। ये इसकी बैक प्रोफाइल है। बैक से कुछ इस तरह का दिखेगा रेफ्रिजरेटर। ये कंडेंसर कॉइल्स, ये वाटर स्टोरेज, ये कंप्रेसर, वायर, साइड से भी कुछ इस तरह का दिखेगा रेफ्रिजरेटर। चलिए ये डोर ओपन करके देखते हैं। ऊपर की तरफ लॉक दिया गया है। ये डोर स्टॉपर, कूलिंग कंट्रोलर, ये लैंप, आइस बॉक्स, कुछ इतना बड़ा है आइस बॉक्स। ये आइस क्यूब ट्रे, पार्सल ट्रे, सेल्फ से 2 इसमें। ये वेजिटेबल बॉक्स, कुछ इतना बड़ा है वेजिटेबल बॉक्स। ये डोर स्विच लैंप। यहाँ पे कुछ स्टोरेज दी गई है। ये बोतल स्टोरेज, ये कैप रेफ्रिजरेटर का कैप है। ये अंदर में ही पूरा ट्रांसपेरेंट ग्लास दिया गया है। तपन ग्लास बोलते हैं जिसको। कैसा लगा आपको ये गोदरेज का रेफ्रिजरेटर में कमेंट्स में ज़रूर बताइए। थैंक यू।